हाथों में ये हाथ हो, बड़े बड़े सामान से बरसात हो। मैं तुम्हारे साथ हूँ जिंदगी भर, तुम मेरे साथ हो। भाई मुझे इसको देखने के बाद ऐसा लग रहा है कार की हेडलाइट और बैक लाइट 1:5 में लगा दियो। इसको बोलते हैं ऑलराउंडर वुमेन। अच्छा, मेरा मतलब कि इसको कुर्सी समझ लो, भैंस समझ लो, और हाँ टेबल का भी काम करेगी गिलास विलास रखने के लिए दूध पीने के बाद।